ढेंकानाल जिला भुवन ब्लॉक मार्थापुर ग्रामर युवक इंजीनियर गिरिजा प्रसाद मिश्र चाकरी छाड़ी व्यवसाय प्रति आकृष्ट हेले आउ एबे बेस अधिक रोजगारक्षम हो पारिछंती। गिरिजा मुंबई रे चाकरी करुथिबा बेले चढ़ई पालन प्रति आकृष्ट होइतिले। चाकरी छाड़िबा परे 2016 मसिया रे निज ग्राम रे 60,000 टंकारु आरंभ करितिले चढ़ई व्यवसाय। दुईटी चढ़ईरू एबे 43 प्रजातिर चढ़ई व्यवसाय होउछि। एही चढ़ई गुड़िक ओडिशा, कलिकता, मुंबई, आंध्र, बेंगलोर एवं चेन्नई अंचल रे बिक्री करा जाउछि। एबे मासिक प्राय 30 लाख टंका लाभ रे गिरिजांको व्यवसाय चलिछि। एपरिकी 2 जण कर्मचारी नियुक्ति सहित आखपाख अंचलर चाषी माने चढ़ई को खाद्य जोगाई बेस लाभवान मध्य हेउछंती। गिरिजा कहती एबे विज्ञान जुगरे छोट पिला माने मोबाइल को आपणाई अनेक समस्यार सम्मुखीन होउछंती। तेणु परिवार लोके छोट छोट पिलांकु चढ़ई सहित खेलिबार सुजोग देउछंती, जहा फल पिलांकर मोबाइल ठारू दूरता बढ़ुछि। विशेषकर पिलामानकु मोबाइल ठू दूरेबा पई अनेक लोक चढ़ई सहित कुनी पिलामानकु मिसाइबा द्वारा पिलामाने मोबाइल रु दूरे रहुछंती। आखपाख जिला मानकरे थिबा बेकार युवकंकु मध्य से आह्वान दै कहिसंती जे जेउ माने चाहिबे तांको परामर्श रे एही चाष करि परिबे। 60,000 स्टार्ट करिके विदिन 2 वर्ष भितर जोटा कि मु फार्म ऊपर रूप जो फार्म स्टार्ट कली माने कली सही पैसा रू मु कोड किसी आन नथली सही पैसा स्टार्ट के अप्रोक्सीमेटली 70-80 लाख मोर स्ट्रेंथ प्रथम अच्छी बर्तमान जाइए मो पिला भी रखुची ता सहित किसी रोजगार दे पारुची केमती गोटे हला होची डायरेक्ट आउट होची इनडायरेक्ट ए चढ़े मान जो खाउचंदी जो जिंस वेजिटेबल्स है फ्रुट्स है सीड्स है जी जहाँ भी दाना फाना जहाँ भी आसूची मुझे लोकाल जी चाषी अच्छी से ही धरी से ही मत कर प्रतिदिन आणिक दौरान आप देखिए भी तले अच्छी से काकुरी आरम्भ करके हाँ चढ़े मोर मैक्सीम चढ़े जाऊँगी ओडिशा भीतर तो मैक्सीम लोक आसिक नहीं जाऊँगी गाँव आसी नौ किंतु एबे गोटे कलकाटा चढ़े जाऊँगी आसमान नौ कलकाटा चेन्नई जाऊँगी केरला जाऊँगी भाईजाग जाऊँगी राजमुंद्री जाऊँगी बेंगलोर भी जाऊँगी एबे रिसेंटली मुझे आरंभ कर मुंबई भी आरंभ कर पठाऊँ भी चढ़े पठाऊँ आ चेष्टा कर ऑल ओवर ओडी इंडिया में पठाइबा तेबे जो माने चाकरी पछरे गोड़ाई निजर बयस सारी देउछंती सेमानक पई गिरिजा एबे उदाहरण पलटिछंती। तांको पाखरे काम करी बेस 2 पैसा रोजगार करुछंती स्थानीय बासिंदा। एही चाष वर्तमान चर्चार केंद्रबिंदु पलटिछि। जोड़े देखिले करे पोसेलानी मत आज आसे काम कली 8-9 वर्ष काम कर नाना पाखे जहाँकि बहुत थर भी कह गले अनेक पिला भी तांकु फॉलो करछन बाबदर एवं तांकु भी आग्रह प्रकाश करछन से तांकुटू विशेष करी एई बिजनेस टा स्टार्ट करिया पे आ जति से बिजनेस को जति गुरुत्व न देछन मु जति तांकु जानिछि तांकर गोटे आग्रह अछि से बाबदरे जे एई चढ़ई तांकर भल पाइबा चढ़ई मान प्रति जोटा कि से एटाकू प्रथमे तो मो देखिया भीतर से स्वल्पर चलैथिले किंतु वर्तमान पे एटा गोटे बिजनेस प्रपोज रे चलला जोटा कि चली कंटिन्यू मो भाई सहित आम पंचायत जेहेतु मु फास्ट जॉब करूँ जॉब रो आसली देखिया एमती बुलिया आसली चढ़ईकर चढ़ई देखिया आसली सहित इंटराक्ट 3 वर्ष हम सहित इंटराक्ट है मोर इंटराक्ट भितर मु फास्ट नहीं पाइनापल पाइनापल सनकन्यूर नहीं रखी पाखे तापर धीरे धीरे एक्सटेंड करी गोटे फार्म गोटे नुआ बन तेबे गिरिजा 500 टंकारु आरंभ करी 1,60,000 टंका मूल्य पर्यंत चढ़ई बिक्री करुछंती। अनेक लोक विदेशरू आसी घर पाखरु चढ़ई नेउथिबा बेले बड़ बड़ कॉर्पोरेटर एही चढ़ई नै व्यवसाय रे लगाउछंती। से एबे आशा ठारू अधिक रोजगारक्षम होइथिबा बेले एही व्यवसाय रे परिवार लोक तांको संपूर्ण सहयोग करुछंती। भुवनरू विपिन बिहार सेटिंग रिपोर्ट धरित्री लाइव।